हेलो एवरीवन, तो अभी मैं बैठे हूँ मारुति सुजुकी वैगनआर में। एंड अगर बात करें इसकी साउंड क्वालिटी की तो यहाँ पे आपको फ्रंट में स्पीकर देखने के मिल जाते हैं और यहाँ पे हम जो है 7 इंच की टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलती है जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। एंड्रॉइड ऑटो एंड एप्पल कारप्ले जैसे फंक्शंस भी इसमें देखने के लिए मिल जाते हैं, साथ में और भी कई सारी चीज़ देखने के लिए मिल जाती हैं। एंड यहाँ पे करते हैं म्यूज़िक को ऑन। हमें यारों ऐसी बांध लूं मुझ पे वो झूमे जो पत्थर मेरी जान महफिल ही लुट जाए दे दे जो जुबान।